श्री कृष्ण ने अर्जुन को समझाने के लिए आत्मा की अनश्वरता का वर्णन किया। अध्याय 2 श्लोक 13 में श्री कृष्ण कहते हैं, देहिनोऽस्मिन्यथा देहे कौमारम यौवनम जरा तथा देहांतर प्राप्तिर्धीरस्तत्र न मुह्यति। इसका मतलब है, जैसे इस शरीर में आत्मा बाल्यावस्था से यौवन और फिर वृद्धावस्था में प्रवेश करती है, वैसे ही आत्मा मृत्यु के बाद दूसरे शरीर में प्रवेश करती है। ज्ञानी व्यक्ति इस परिवर्तन से विचलित नहीं होता। यह श्लोक आत्मा के अनश्वर होने का महत्व समझाता है। यह हमें सिखाता है कि जीवन के बदलावों और मृत्यु भय से डरने के बजाय हमें आत्मा की शाश्वत प्रकृति को समझना चाहिए। सोचिए, क्या आप भी जीवन के बदलावों से विचलित हो जाते हैं? अपने भीतर आत्मा की अनश्वरता को पहचानें और जीवन को समझदारी से अपनाएं। आइए इस यात्रा को और आगे बढ़ाएं।